एक बार की बात है। पेड़ों और नदियों से भरे जंगल में पंछियों का झुंड रहा करता था। कहने को तो जंगल उनका घर और वो उस घर के सदस्य, पर उनके बीच हमेशा लड़ाई झगड़े हुआ करते थे। उनके में एकता नाम की चीज़ ही नहीं थी, जिसका फ़ायदा जंगल में दूसरे जानवर उनका शिकार करके उठाते थे। एक दिन ठंड के समय कुदरत का कहर टूटता है और बहुत आंधी और तूफान होने लगती है। चाहे छोटा पंछी हो या शरीर से बड़ा हाथी, इस तूफान में इधर से उधर भागने लगे। तूफान इतनी तेज थी कि पंछियों का घोंसला टूटने लगा, पेड़ गिरने लगे। जैसे तैसे करके बड़े जानवर अपने आप को संभाल लिए, परंतु पंछियों में अभी भी परेशानियां बनी हुई थी। उन्हीं में से टीटू नाम का कौवा, जो कि थोड़ा समझदार रहता है, वो समझ जाता है कि यह तूफान लंबा चलेगा और इससे बचने के लिए सबको कुछ न कुछ करना होगा। और ऐसा सोचते सोचते उसे आसमान का राजा यानी चील, जिसका नाम टोफू रहता है, उसका ख्याल आता है, जो कि बुद्धिमान और उम्र में बहुत बड़ा रहता है। और फिर वो सारे पंछियों को आग्रह करता है कि उन्हें चील से मदद मांगनी चाहिए। टीटू कहता है कि सुनो दोस्तों, हमें टोफू के पास जाना चाहिए और इस तूफान से बचने का रास्ता ढूंढना चाहिए। ऐसा कर करके वो सारे पंछियों के पास जाता है और उसमें से कुछ पंछियाँ तैयार हो जाती है टोफू के पास जाने के लिए। टीटू के साथ वो सारे पंछी टोफू के पास पहुंचते हैं और अपनी सारी समस्या बताते हैं। सारी समस्या सुनने के बाद टोफू उन्हें एक बहुत विशालकाय पेड़ के पास लेकर गया और उन्हें ठंड से बचने के लिए और गर्म रहने के लिए झुंड में रहने को कहा। और साथ ही साथ वो इस झुंड में से 3 समझदार पंछियों को चुनता है और उन्हें सारे पंछियों की अगुवाई करने के लिए कहता है। वो 3 पंछी, जिनमें कोमल कबूतर, जो कि शांत स्वभाव की थी, उसे सबको शांत रखने का जिम्मा दिया गया। शरारती गौरैया, जो शरारत में भी समझदारी से काम लिया करती थी, उसे पंछियों के झुंड के लिए भोजन इकट्ठा करने का काम मिला। और गौरवी कोयल ने पंछियों को अपनी मधुर आवाज़ से भयावह वातावरण को खुशहाली में बदल देने का काम मिलता है। पंछियों ने एक दूसरे को जीवित रखने में मदद किया और अपनी क्षमताओं का उपयोग करते हुए एक साथ काम किया। जब अंत में तूफान गुजरा तो वे उस बड़े विशालकाय पेड़ से उभरे, पहले से कई ज़्यादा मजबूत और एकजुट। उस दिन से पंछियों ने एकता का महत्व समझा। उन्होंने यह भी सीखा कि एक साथ काम करने से वह किसी भी चुनौती को पार कर सकते हैं। उस दिन से सभी पंछियाँ अपना जीवन सुखपूर्वक जीने लगे। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि एकता में बहुत शक्ति होती है और
अपने बड़ों की बातें मानकर हम बहुत सी परेशानियों को आसानी से हटा सकते हैं। अगर आपको हमारी कहानी पसंद हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब भी करें।